Hello dear children, I extend a very warm welcome to all of you in my English video class for 22nd June children. I'm sure you all are in good health, you all are keeping safe, and at the same time I'm sure you all are following all the precautions. जो भी safety precautions हमें follow करने चाहिए, I'm sure you all are following all the precautions. And children, be regular with your work. Watch the videos regularly because you can complete your work only by seeing the videos. And the videos are like your real classroom teaching. जैसे हम क्लास में पढ़ाते हैं, वीडियोज में बिल्कुल वैसे ही हम एक्सप्लेन करते हैं. Everything is explained in very very detail. बहुत डिटेल में पढ़ाते हैं. So please watch the videos regularly so that you can complete your work regularly. आपका work भी complete रहे, time पे complete हो जाए. Okay, and you don't lag behind. Okay children, so as you all can see, we are doing poem number 2, which is box of crayons. ठीक है, poem का हमने recitation किया. I have explained the poem, we have done the spell well words and we have done the word meanings. So now today children, we will start with the exercises. So turn to page number 20 in your English course book. This is your English course book, Wordsworth English Reader, and turn to page number 4040. Okay, page number 2020. Okay, we will start with the exercises. Now as you all know, before starting the exercise, I will just explain the poem in short. Of course, it is a very short poem, तो उसका explanation भी बहुत short है. As you can see in the picture, there are two children, one boy and one girl. One child lends his or her crayon. We do not know कि boy ने girl को दिया या girl ने boy को दिया. तो एक child ने अपने friend को एक crayon color करने के लिए दिया. एंड बाय मिस्टेक उससे वो क्रेयॉन टूट गया, जिसको क्रेयॉन कलर करने के लिए दिया था. तो दैट चाइल्ड इज फीलिंग वेरी सॉरी. द चाइल्ड सेज आई एम सॉरी, बट द चाइल्ड हु हैज गिवन द क्रेयॉन, द चाइल्ड हु हैज लेंड द क्रेयॉन, जिसने क्रेयॉन दिया है, दैट चाइल्ड इज वेरी, उसने बोला कि नहीं इट्स फाइन, कोई बात नहीं. एंड द चाइल्ड सेज दैट नाउ सिंस इट हैज ब्रोकन इन टू पार्ट्स, नाउ वी बोथ कैन शेयर, हाफ इज योर्स एंड हाफ इज माइन. So it's a very very beautiful message that we should share our things with our friends. And in case अगर हमने अपनी कोई चीज अपने किसी friend को use करने के लिए दिया है and by mistake उससे टूट गई या गुम हो गई और it gets spoiled, खराब हो गई, तो we should not show our anger. हो सकता है हमें अंदर से खराब लगेगा, definitely उसका नया नया crayons था, after all he or she was a child only. तो अंदर से मैं भी खराब लगा होगा, बट द चाइल्ड डिड नॉट एक्सप्रेस, उसने बिल्कुल भी एक्सप्रेस नहीं किया. ओके, सो वी गेट अ वेरी ब्यूटिफुल मैसेज फ्रॉम दिस पोएम. एंड नाउ वी विल स्टार्ट विद एक्सरसाइज. सो एज ऑलवेज द फर्स्ट एक्सरसाइज इज कॉम्प्रिहेंशन. ओके, फर्स्ट एक्सरसाइज इज कॉम्प्रिहेंशन, COMPREHENSION, कॉम्प्रिहेंशन. एंड एज ऑलवेज exercises which are given in the book, you have to do those exercises in your book only. Okay, so comprehension exercise you will do it in your book only. Okay, comprehension exercises ko hum book mein hi karenge. Now first is write true or false for the given statements. Theek hai, comprehension exercises are to check your understanding, to check your reading. अगर आपको पोएम समझ में आ गई है, देन ओनली यू कैन से वेदर द स्टेटमेंट इज करेक्ट और इनकरेक्ट. आपको अगर समझ में आ गई है पोएम, तभी आप बोल सकते हो ना कि ये सेंटेंस सही है या गलत. सो राइट ट्रू और फॉल्स फॉर द गिवन स्टेटमेंट्स. ए इज राइट ट्रू, टी आर यू ई, ट्रू, और False for
the given sentences, for the given statements. STATEMENTS, statements. Write true or false for the given statements. Given का मतलब होता है जो दिया हुआ है, ठीक है? तो जो भी statement, statement मतलब जब कोई कुछ कहता है, sentence तो मतलब वाक्य हुआ, ठीक है ना? Frame sentence, this is a bird, my house is very big, ठीक है? I have a red car, so these are sentences. When somebody says something, ठीक है? जब किसी ने कुछ बोला, so that is a statement. ठीक है, उसको कहते हैं हम स्टेटमेंट. जैसे आप पेपर में बहुत देखते होंगे, न्यूज में देखते होंगे कि प्राइम मिनिस्टर मोदी सेड दिस, ठीक है? तो वो स्टेटमेंट हुआ, उन्होंने क्या बोला. ओके, सो यू हैव टू राइट जस्ट ट्रू और फॉल्स फॉर द गिवन स्टेटमेंट्स. एंड अगेन आई एम रिमाइंडिंग यू, यू हैव टू डू इट इन द बुक ओनली, ठीक है? नोटबुक में नहीं करना है. फाइन, तो फर्स्ट इज द The child had a box of chocolates. Chocolates. ठीक है? You have to write whether the statement is true or false. Now tell me children, is it true or false? ये सही है या गलत है? What did the child have? बच्चे के पास क्या था? वॉज इट बॉक्स ऑफ चॉकलेट्स और इट वॉज अ बॉक्स ऑफ क्रेयॉन्स? क्या था? वॉट वॉज इट? इट वॉज अ बॉक्स ऑफ क्रेयॉन्स. द चाइल्ड हैड अ बॉक्स ऑफ क्रेयॉन्स. ठीक है, तो दिस सेंटेंस, दिस स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट, फॉल्स. सो वी विल राइट हियर एफ. अच्छा वेट, आई विल यूज अ डिफरेंट कलर. यहाँ पे True false लिखने के लिए I will use a different color. ठीक है? The child had a box of chocolates. This statement is false. False. Okay? This statement is false. Now second is the child's friend. Second is the child's friend broke the crayon in two pieces. Third is now they can share the crayon. One more is there children. ये दो आप पहले लिख लोगे, उसके बाद देन आई विल राइट द फोर्थ वन. ओके, सो नाउ टेल मी द सेकेंड वन वेदर इट इज राइट और रॉन्ग. द चाइल्ड फ्रेंड ब्रोक द क्रेयॉन इन टू पीसेस, इज इट राइट और रॉन्ग? कि बच्चे के फ्रेंड ने क्रेयॉन को टू पीसेस में तोड़ दिया, इज इट ट्रू और फॉल्स? इट इज ट्रू बिकॉज द चाइल्ड फ्रेंड एक्चुअली ब्रोक द क्रेयॉन. मतलब वी वुड नॉट से कि उसने क्रेयॉन तोड़ दिया. आई एम श्योर उसने पर्पसली नहीं तोड़ा होगा. वाइल कलरिंग द क्रेयॉन ब्रोक, कलर करते टाइम क्रेयॉन टूट गया, तो आई एम श्योर द चाइल्ड डिड नॉट डू इट पर्पसली. सो द चाइल्ड फ्रेंड ब्रोक द क्रेयॉन इन टू पीसेस, दिस इज ट्रू. टी आर यू ई, दिस इज ट्रू. द चाइल्ड फ्रेंड ब्रोक द क्रेयॉन इन टू पीसेस, That is true. Third is now they can share the crayon. ये right है कि wrong है? Now they can share the crayon. This is what the child said ना, when the friend said I am sorry, so the child said no problem, it's fine. Now we can share the crayon.
तो जब क्रेयॉन टूट गई थी तो द चाइल्ड सेड कि वी कैन शेयर इट, सो दिस सेंटेंस इज ऑल्सो करेक्ट. नाउ दे कैन शेयर द क्रेयॉन, दिस इज ऑल्सो ट्रू. नाउ राइट दीज थ्री, देन आई विल राइट द फोर्थ वन. आप ये थ्री लिख लोगे तो फिर मैं फोर्थ वन लिखती हूँ. वन मोर इज देयर, द चाइल्ड फ्रेंड सेड इट इज फाइन. Write these three. I hope everyone has written. You just have to write false, true, false, whatever it is. जो जितना है बस उतना ही लिखना है. So I hope everyone has written. मैं बस first वाले को भी erase करके fourth वाला लिख रही हूँ. Okay? I will simply erase the first one and I will write the fourth one here. ठीक है? The fourth one is the child's friend said it is fine. The child's friend said it is fine. ठीक है? चाइल्ड के फ्रेंड ने क्या कहा? द चाइल्ड फ्रेंड सेड इट इज फाइन. व्हेन द चाइल्ड ब्रोक द क्रेयॉन इन टू पीसेस द चाइल्ड फेल्ट वेरी सॉरी. अगर हम भी किसी से कोई चीज देते हैं यूज करने के लिए, वेदर इट इज एनी कलर, पेंसिल, बुक, एनीथिंग, ठीक है, एंड व्हाइल वर्किंग विद इट, उससे काम करते टाइम इफ दैट थिंग गेट्स स्पॉइल्ड, इफ इट ब्रेक्स, या हमसे कहीं गुम हो गई, खराब हो गई, तो डेफिनेटली वी विल फील सॉरी. ठीक है? तो व्हेन द चाइल्ड सेड आई एम सॉरी, द चाइल्ड्स फ्रेंड सेड इट इज फाइन. नाउ टेल मी दिस इज करेक्ट और इनकरेक्ट, दिस इज ट्रू और फॉल्स. हियर वी आर टॉकिंग अबाउट द चाइल्ड्स फ्रेंड, नॉट द चाइल्ड. ठीक है? द चाइल्ड हैड गिवन हिज और हर क्रेयॉन टू हिज और हर फ्रेंड. उसने अपने फ्रेंड को अपनी क्रेयॉन दिया था. एंड व्हेन द क्रेयॉन ब्रोक द चाइल्ड्स फ्रेंड सेड आई एम सॉरी. चाइल्ड के फ्रेंड ने कहा ना आई एम सॉरी. द चाइल्ड फ्रेंड सेड, माई फ्रेंड सेड आई एम सॉरी, बट आई सेड इट इज फाइन. सो इट इज फाइन द चाइल्ड सेड. जिसका क्रेयॉन था उसने कहा इट इज फाइन. चाइल्ड फ्रेंड सेड आई एम सॉरी. सो दिस सेंटेंस इज एफ ए एल एस ई फॉल्स. ठीक है? दिस सेंटेंस इज फॉल्स. चाइल्ड फ्रेंड सेड आई एम सॉरी, इट इज फाइन द चाइल्ड सेड. ओके? सो राइट दिस. And now after this we have question answers. This again as I told you have to do it in your book. इसको आपको इस exercise को अपनी book में ही करना है. Okay? Now the next exercises, next comprehension exercises, answer the questions in complete sentences. Okay? In complete sentences, that means you have to write the complete sentence, not just the answer. ठीक है? You can write the answer of these questions in one word also, but you have to write complete sentences. So if it is mentioned complete sentence, then it means you have to write this in complete sentence. And children, question answers you have to do in your notebook. ठीक है? Question answers आप अपनी notebook में करेंगे. ठीक है? You so that you get some writing practice also. इसको मैं erase कर दूं. Erase कर दे रही हूं मैं. Okay? I hope everyone has written now. Now, because some children may not be having book. कुछ बच्चों के पास हो सकता है बुक ना, इसलिए क्वेश्चन आंसर मैं नोटबुक में कराऊंगी, बट एवरी वन मस्ट हैव द बुक. मार्केट खुल गया अगर आपके पास बुक्स नहीं है, बिकॉज एक्सरसाइजेज वी आर डूइंग इन द बुक इट सेल्फ. अगर आपके पास नहीं है बुक तो प्लीज बाय फ्रॉम द मार्केट, बिकॉज we do all the exercises with the book only. Now second is answer the questions in a complete sentence. Answer, answer, answer the questions, answer the questions in a complete
sentence in a complete sentence. Question number one is, what did the child lend? What did the child lend? ठीक है, नॉसेंस. जैसे मैंने बताया था कि देर आर सम क्वेश्चन वर्ड्स. ओके, वॉट, वेन, वेयर, हाउ, हु, दीज आर ऑल क्वेश्चन वर्ड्स. ओके, ठीक है. जो क्वेश्चन, जो जब हम वेन वी आस्क एनी क्वेश्चन, वी स्टार्ट द क्वेश्चन विथ क्वेश्चन वर्ड्स लाइक वॉट. वॉट मीन्स क्या, वेयर कहा, हु माने कौन, वॉट where, who, when, कब, how, how many, कैसे. So when we start, जब कोई question हम पूछते हैं, so at the end of the question we always place this question mark. ठीक है, जब whenever we ask any question we always place a question mark at the end. Punctuation में हमने पढ़ा था कि we place a full stop when a sentence is over. जब sentence complete होता है तो हम full stop लगाते हैं. सिंस दिस इज अ क्वेश्चन, ठीक है, कोई भी सेंटेंस, नॉर्मल सेंटेंस हम वॉट, वेन, वेयर, हाउ इससे नहीं स्टार्ट करते हैं. दीज आर नोन एज क्वेश्चन वर्ड्स. ठीक है, तो जब कोई क्वेश्चन होता है तो हम इन वर्ड से स्टार्ट करते हैं. ठीक है, वॉट, डब्ल्यू एच ए टी, वॉट डिड द चाइल्ड लेंड. ठीक है, चाइल्ड ने लेंड, मैंने बताया था लेंड मीन्स उधार देना. ठीक है, किसी को अपनी चीज यूज करने की परमिशन देना. उधार देने का मतलब है कि हम उसको परमिशन देते हैं कि तुम मेरी चीज यूज कर सकते हो. ओके, तो व्हाट डिड द चाइल्ड लेंड, चाइल्ड ने क्या चीज लेंड किया था, क्या अपने फ्रेंड को दिया था. सो लाइक इन द प्रीवियस लेसन आई टोल्ड यू दैट क्वेश्चन में जब हम क्वेश्चन पूछते हैं वी यूज द वर्ड डिड. ठीक है, इन क्वेश्चन वी यूज द वर्ड डिड. Did is the past form of word do. Do का मतलब क्या है, do माने काम करना. So did is the past form of the word do. ठीक है, तो since question past form में है, past tense से पूछ रहे हैं कि, and this poem also is in past form. Child says I had a box of crayons. मेरे पास box of crayons, एक crayons का box था. I lent my friend a crayon and it broke in two. ठीक है, तो द पोएम इज इन पास्ट टेंस. सो क्वेश्चन जब हम पूछते हैं तो वी यूज डिड. डू का जो पास्ट फॉर्म है डिड, वो हम क्वेश्चन में यूज करते हैं. तो डिड के साथ हम जो एक्शन वर्ड है, जैसे मैंने बताया था कि एक्शन वर्ड का मतलब होता है अ वर्ड्स विच टेल अस अबाउट एनी काइंड ऑफ एक्शन. जो हम काम करते हैं, कोई भी हम काम करते हैं, आई एम स्पीकिंग, अभी मैं बोल रही हूं, आप वीडियो देख रहे हो, सुन रहे हो, लिख रहे हो, बैठे हुए हो, यू आर जंपिंग, प्लेइंग, ईटिंग, स्लीपिंग, ब्लिंकिंग योर आईज, सारा दिन, व्हाट एवर वी डू. मम्मी ने कुछ काम करने को कहा, आपने मम्मी की हेल्प किया, अलमीरा ठीक से लगाई, अपनी चीजें जगह पे रखी, यू फिल्ड अप द वॉटर बॉटल, ऑल दीज आर एक्शन वर्ड्स. ठीक है, तो जो भी वर्ड हमें किसी काम के बारे में बताते हैं दे आर नोन एज एक्शन वर्ड. तो यहाँ पे लेंड का मतलब क्या है, उधार देना, मतलब किसी को अपनी चीज यूज करने की परमिशन देना. अलाउ समवन टू यूज योर थिंग्स. ओके, सो लेंड डिड है, इसलिए डिड के साथ जो मेन वर्ड है लेंड, दैट इज यूज्ड. ठीक है, व्हेन वी राइट द आंसर, आंसर में हम डिड नहीं यूज करते हैं. ठीक है, व्हाट डिड द चाइल्ड लेंड, मतलब बच्चे ने क्या चीज दी थी यूज करने के लिए. सो वेन वी राइट द आंसर वी डू नॉट राइट दिस वर्ड डिड. ठीक है, आंसर में हम डिड नहीं लिखते हैं. वॉट डिड द चाइल्ड लेंट, द चाइल्ड लेंट, एल ई एन टी, लेंट. ठीक है, तो आंसर में हम जो मेन एक्शन वर्ड है उसका पास्ट फॉर्म यूज करते हैं. ओके, इन आंसर वी यूज द पास्ट फॉर्म ऑफ द वर्ड. सो लेंड वर्ड है, इसका पास्ट फॉर्म क्या है, लेंट. इसे पोएम में द चाइल्ड सेज ना, आई लेंट, द चाइल्ड सेज आई लेंट अ फ्रेंड वन क्रेयॉन. ठीक है, तो लेंट वर्ड इज द पास्ट फॉर्म ऑफ लेंट.
सो इन आंसर वी डू नॉट यूज डिड, क्वेश्चन में हम डिड यूज करते हैं, आंसर में जो वर्ब है उसका हम पास्ट फॉर्म यूज करते हैं. सो द चाइल्ड लेंट, व्हाट डिड द चाइल्ड लेंट, द चाइल्ड लेंट वन क्रेयॉन. द चाइल्ड सेज ना कि आई लेंट माई फ्रेंड वन क्रेयॉन, चाइल्ड ने बोला आई लेंट अ फ्रेंड वन क्रेयॉन, उसने अपने फ्रेंड को क्या दिया, वन क्रेयॉन. ओके, नाउ क्वेश्चन नंबर टू इज व्हाट हैपेंड टू द क्रेयॉन, व्हाट HAPPENED, व्हाट हैपेंड टू द CRAYON, व्हाट हैपेंड टू द क्रेयॉन, क्रेयॉन को क्या हुआ, व्हाट हैपेंड, द क्रेयॉन ब्रोकन टू. सिंस डिड इज द पास्ट फॉर्म, तो जैसे मैंने बोला था कि वी डू नॉट यूज टू पास्ट फॉर्म इन वन सेंटेंस, क्वेश्चन में हम दोनों वर्ड पास्ट फॉर्म में नहीं यूज करते. डिड इज ऑल्सो एन एक्शन वर्ड, डू का मतलब है कोई भी काम करना, डिड माने भी करना, पास्ट टेंस में मतलब क्या किया. सो सिंस डिड इज अ पास्ट फॉर्म, तो जो दूसरा वाला वर्ब है उसको हम मेन फॉर्म में यूज करते हैं. इफ वी डू नॉट यूज डिड, अगर क्वेश्चन में हम डिड नहीं यूज करते देन वी यूज द वर्ब इन इट्स पास्ट फॉर्म. जैसे क्वेश्चन है व्हाट हैपेंड टू द क्रेयॉन, ठीक है, सो यहाँ पे द वर्ड इज हैपन, हैपन मतलब कुछ होना, ठीक है, व्हाट हैपन, जैसे हम लोग पूछते हैं ना व्हाट हैपन, क्या हुआ, ठीक है, तो हैपन मतलब किसी काम का होना. सो सिंस इन दिस क्वेश्चन वी हैव नॉट यूज्ड डिड, इस क्वेश्चन में हमने डिड नहीं यूज किया है. ओके, सो सिंस वी हैव नॉट यूज्ड इट, सो यहाँ पे हमने हैपेंड का पास्ट फॉर्म यूज किया है, व्हाट हैपेंड टू द क्रेयॉन, HAPPENED, happened, happened मतलब होना, happened मतलब होना, तो past form में happened मतलब क्या हुआ, what happened to the crayon, crayon को क्या हुआ, it broke, broke, two, PIECES, pieces, broke का मतलब है टूट जाना, broke is the past form of the verb break, जो word है break उसका past form है broke, ठीक है. So what happened to the crayon, crayon को क्या हुआ, it broke in two pieces, okay, it broke in two pieces, वो two pieces में टूट गई, PIECES, pieces मतलब टुकड़े, ठीक है. So write these two question answers. Now you have to write this in your notebook. ठीक है, ये आपको अपनी notebook में लिखना है. Fine. One more question is there. Write these two, then I will write the third one. Now the question says answer the question in a complete sentence. ठीक है, पूरा इसलिए sentence लिखना है. जैसे ये question है what did the child learn? इसको if you wish you can simply write crayon. क्या दिया, क्रेयॉन, व्हाट हैपेंड टू द क्रेयॉन, ब्रोक, ऐसे नहीं लिखना है, यू हैव टू राइट कंप्लीट सेंटेंस, इसीलिए मैंने कंप्लीट सेंटेंस लिखा है. नाउ राइट दिस इन योर नोटबुक, कॉपी में आपकी दोनों क्वेश्चंस लिख लो, क्वेश्चन आंसर, देन आई विल राइट द थर्ड वन. ओके, डन, लिख लिया सबने, वन मोर क्वेश्चन आंसर इज देयर, उसको मैं रख कर दू. आई होप एवरी वन हैज रिटन दीज टू, सबने ये लिख लिया है, ठीक है ना. अभी मैं थर्ड वाला लिख रही हूँ, वन मोर क्वेश्चन आंसर इज देयर एंड देन लेट अस एंजॉय द पोएम. Okay. The third is question number third is was the child happy or sad? Third is was the child
happy or sad? Was the child happy or sad? मतलब जब उसका क्रॉन टूट गया टू पीसेस में तो वो हैप्पी था कि सैड था? What do you feel? The child when the child's friend said I am sorry क्रॉन टूट गया तो the child's friend said I am sorry but the child said it is fine, कोई बात नहीं. So what do you feel? कि क्या था? Was the child happy or sad? अगर sad होता तो बोलता कि oh what have you done? You have broken my new crayon. ठीक है, मेरी मम्मी अब मुझे डांटेंगी. जब अगर स्कूल में कई बार होता है ना, बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि अरे तूने तो मेरे पेंसिल छोटी कर दी, तूने मेरा क्रेयॉन तोड़ दिया, अब तो मम्मी मुझे घर पे डांटेगी कि पेंसिल इतनी छोटी कैसे हो गई, न्यू पेंसिल. तो अगर चाइल्ड अपसेट होता, अगर दुखी होता तो इट हैव सेड ना, द चाइल्ड बोल सकता था कि अरे यू हैव ब्रोकन माय क्रेयॉन, नाउ माय मदर विल स्कोल्ड मी, माय फादर विल स्कोल्ड मी, इट वाज माय न्यू क्रेयॉन, कैसे टूट गया. बट द चाइल्ड सेड इट इज फाइन. When the child's friend said, I'm sorry, so the child said, it is fine. That means the child was not sad. Or even if he was sad, even if the child was sad, the child did not express his sadness. ठीक है, हो सकता है कि child sad हो, but child ने अपनी जो sadness थी वो express नहीं किया, उसने उसको show नहीं किया. हो सकता है अंदर से उसको खराब लगा होगा. So we can answer में हम लिखेंगे, was the child happy or sad? The child, we will write the answer as the child was happy. ठीक है, उससे उतना कोई फर्क नहीं पड़ा. The child was not sad. Sad होने पे वो ये नहीं कहता. The child would not have said that okay, we can share the crayon. Half is yours and half is mine. But since the child said these words, that means the child was not sad. So now write question 1, 2, and 3, your English notebook. Now children, again ये जो line मैंने लिखी है, this is instruction for you. इसको आपको follow करना है, instruction को. ये line notebook में नहीं लिखना है. Question 1, 2, and 3 question answers है, ये आपको notebook में लिखना है. Okay? And after this, we will do another exercise. Ye answer likh lo. And after this, we will be doing, let us enjoy the poem. Theek hai? Let us enjoy the poem. As I told you, poems are basically for enjoyment. Theek hai? Choti choti poems hoti hai. They are basically for enjoyment. Okay? So write this. Everyone has written question 1, 2, and 3. So now next is, let us enjoy the poem. Okay, this is a small exercise. Write 2 words from the poem that rhyme with. So, मैंने बोला था कि poem में rhyming words are there. ठीक है, rhyming words होते हैं. Rhyming words का मतलब है words which have the same, similar sound. Not exactly same, similar sound. मिलती जुलती आवाज वाले जो शब्द होते हैं, they are known as rhyming words. ठीक है, so you have to find 2 words from the poem that rhyme with. First is, ये लाइन मैं इरेज कर रही हूं. आई होप एवरी वन हैज सीन दिस. ठीक है, राइट 2 words दैट rhyme with. एक तो न्यू के साथ राइमिंग वर्ड लिखना है, न्यू एंड फाइन, एफ आई एन ई, फाइन. ठीक है, नाउ रीड द पोएम. आई हैड अ बॉक्स ऑफ क्रेयॉन्स, all shiny, straight and new. I lent a friend 1 crayon and oops, it broken 2. So new and 2, these 2 words are rhyming. ठीक है, spelling अलग है, sound भी बिल्कुल same नहीं है, but they sound similar. New 2, new, new, two, new 2. ठीक है, so these are known as rhyming words. न्यू का और भी रामिंग वर्ड्स हो सकता है, न्यू, फ्यू, बट वी हैव टू फाइंड अ वर्ड फ्रॉम द पोएम इटसेल्फ. द क्वेश्चन सेज, फाइंड, राइट 2 वर्ड्स फ्रॉम द पोएम. ठीक है, सो न्यू का रामिंग वर्ड इज 2 एंड फाइन. अगेन द चाइल्ड सेड, माय फ्रेंड सेड, आई एम सॉरी बट आई सेड इट इज फाइन बिकॉज वी बोथ कैन शेयर. Now half is yours and half is mine.
तो फाइन का राइमिंग वर्ड क्या होगा? द राइमिंग वर्ड फॉर फाइन इज माइन, बट आई सेड इट इज फाइन. नाउ वी बोथ कैन शेयर. नाउ हाफ इज योर्स एंड हाफ इज माइन. सो फाइन एंड माइन. ठीक है. द वर्ड्स विच साउंड सिमिलर आर नोन एज राइमिंग वर्ड्स. स्पेलिंग अलग होगी, उनका साउंड भी बिल्कुल सेम नहीं होगा, बट मिलती जुलती आवाज वाले शब्द, हिंदी में जिसको कहते हैं कि मिलती जुलती आवाज वाले जो शब्द होते हैं उनको राइमिंग वर्ड्स कहते हैं. ओके. सो न्यू टू फाइन माइन. राइट दीज वर्ड्स इन योर बुक ओनली एंड आफ्टर दैट बी इज देयर. व्हाट डू यू थिंक फ्रेंड्स आर फॉर? डिस्कस विथ योर पार्टनर टू थिंग्स दैट फ्रेंड्स शुड डू टूगेदर. नाउ दिस वी विल डू टूमोरो इन द नेक्स्ट क्लास. ओके. सो आई होप एवरी वन हैज रिटन दीज टू वर्ड्स. ये दोनों वर्ड्स आपको अपनी बुक में ही लिखना है. Okay, so I will stop now, children. Thank you so much and have a good day.